ये बच्चा घोड़ा के माँ की है, और ये बच्चा जेब्रा के माँ की है, और ये वाला बच्चा टाइगर के माँ की है, ये वाला बच्चा गाय के माँ की है। अनुष्का भाभी, आपने तो सब बच्चा को गलत माँ के पास भेज दिए है। रुकिए, मैं सही कर देता हूँ। देखिए, यह वाला बच्चा घोड़ा की माँ के है, और यह वाला बच्चा जेबरा के माँ की है। यह बच्चा टाइगर की माँ के है, और यह वाला बच्चा गाय की माँ के है। अरे रोहित, तुमको कुछ नहीं होगा, रहने दो, मैं सही कर लूंगा। सॉरी भाभी, मैं जा रहा हूँ। जल्दी ठीक करो, नहीं तो मैं तुमको ट्रॉफी नहीं दूंगा। प्लीज दोस्तों, आप लोग मेरा मदद कीजिए, जल्दी वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। रुको विराट, मैं सही कर बताता हूँ, देखो।